ए की साउंड होती है अ, ए की साउंड होती है आ, ए की साउंड होती है ओ। आ में जब चंद्र और जान लगता है तो इसकी साउंड बन जाती है ओ। यहां से साउंड आवाज आनी चाहिए आ नहीं ओ। इसकी ए की साउंड ओ भी होती है और ए की साउंड होती है ए। जो दो मात्राएं होती है हिंदी में इसको बोलते हैं ए। और ए की साउंड होती है ए, और ए की साउंड होती है ए अ, ए अ, ए अ। तो ये साउंड होती है इंग्लिश में। तो एक एक करके हम एग्जांपल के साथ करेंगे।